कि लाइफ से सानू कदे हार नहीं मननी चाहिए। ठीक है, सक्सैस की पौड़ी जी होंगी ना, पौड़ी वो तो डिफरेंट स्टैप्स होंगे ने, और सानू सारे चढ़ने पैंदे तां आपां नूं मंजिल मिलती है। मेरा मैसेज ये है साडे यूथ नूं कि सानू नशियां नूं त्याग के उन्हां चीज़ों ते ध्यान देना चाहिए जिहड़ियां सानू अगे वधण विच अगे प्रोग्रेस करन दे विच हैल्प करदियां ने। ठीक है, देयर आर सो मैनी थिंग्स। तो मर्द तों बाद इंसान दो ही गल्लां दे द्वारा दूजिआं दे दिलां दे विच राज कर सकदा या जिंदा रह सकदा, उह हुंदे उहदे या अच्छे कर्म या बुरे कर्म। तो मैं कहना कुछ अच्छे कर्म करके मरा, मैनू अच्छिया गल्लां दी वजह नाल याद किया जाए ना कि बुरे गल्लां दी वजह नाल। सत श्री अकाल जी, तुसीं वेख रहे हो NRI पंजाबी TV, मैं हाँ तुहाडे नाल सिमरन कालीराव। अज असीं रस्ते दे विचों लंघ रहे सी तां की वेख्या कि एक नौजवान पुल दे थले मिल्क बदाम वेच रहा है। जदों उन्हां दी परसनैलिटी वल देखा गया तो बहुत ही अलग सी, जो कि हर एक नूं अपने वल अट्रैक्ट करती है। सो कुछ लोग हुण इत्थे कहणगे कि पढ़िया लिखिया नौजवान आ जिहड़ा उसनूं ਉਹ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੁਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਖੜ ਕੇ ਮਿਲਕ ਬਦਾਮ ਵੇਚਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੈ? ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਹੈ ਆਪਾਂ ਸੁਸ਼ੀਲ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਲਵਾਂਗੇ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ NRI ਪੰਜਾਬੀ TV। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਰੋਤੇ ਆ ਮਾਈਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਕ ਬਦਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੇਚ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਕਸਟਮਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਅਟਰੈਕਟ ਹੋਣ ਦਾ ਇੱਕ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਹੋ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮਿਲਕ ਬਦਾਮ ਕਿਉਂ ਵੇਚ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਕੋਈ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਕੋਈ ਅਲੱਗ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਦੁਕਾਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੀ, ਪੁਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੀ ਕਿਉਂ? ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਫੀ ਰੀਜ਼ਨ ਨੇ, ਮੈਂ ਵਨ ਬਾਏ ਵਨ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੂੰਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸਰੋਤੇ ਨੇ ਸਮਝ ਸਕਣ ਡਿਟੇਲ ਵਿੱਚ। ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਯੂਟਿਊਬਰ ਆਏ ਸੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਂਕੀ ਸਰਦਾਰ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਬੈਠਾ, ਅਤੇ ਕਈ ਮੇਰੇ ਫੈਨਸ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਸਰੋਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣੀ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਦੇਣੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗਾ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਆ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੁਲਾਮੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਉਹ ਗੁਲਾਮੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 20,000 ਜਾਂ 50,000 ਸੈਲਰੀ ਦਿੰਦਾ, ਆ ਕੇ ਮੇਰੀ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਖੂਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿੱਤੀ, ਕੋਈ ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਫੇਮਸ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਗੁਲਾਮੀ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣ ਲਈ, ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਤੋੜਨ ਦੇ ਲਈ। ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਵੀ ਸੇਮ ਹੀ ਖੂਨ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦਰ ਪੀੜ੍ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ ਵਾਂ, ਅਤੇ ਆਹ ਮੈਂ MBA, ਮੈਂ MBA ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ ਇਨ ਬੈਂਕਿੰਗ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ 5 ਸਾਲ ICICI ਬੈਂਕ ਬੰਬੇ ਵਿੱਚ ਜੋਬ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਜੋਬ ਇੱਕ ਜੋਬ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੋਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਟੈਲੈਂਟ, ਆਪਣੇ ਸਕਿੱਲਸ, ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੇਚ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਭਾਅ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ 90% ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਹੋਰ ਨੇ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਫ ਹੁੰਦਾ ਅੱਗੇ ਉਹ ਵੱਧ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਮਾਣਯੋਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਲਾਹ ਕਰਨੇ, ਉਹ MBA ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਹਾਈ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਬੰਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੇ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਚਲਾ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਲਾਹਕਾਰ ਅੱਗੋਂ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਸਲਾਹ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਚੱਲੂਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੂਸਰਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਕਿੱਲਸ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਲਈ ਵਰਤੋ। ਮੈਂ ਜੋਬ ਕਰੂੰਗਾ 20 ਘੰਟੇ ਕਰੂੰ, 18 ਘੰਟੇ ਕਰੂੰਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਸੈਲਰੀ ਉਨੀ ਰਹਿਣੀ ਆ, ਅਤੇ ਗਾਲਾਂ ਤਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਦੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਟਸ ਬੈਟਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਸੋਚ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਲਾਓ, ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰੋ, ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਕਮਾਓ, ਗੁਲਾਮੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਕਮ ਵੱਧ ਜੂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੀਸਰਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਰ ਵੀ ਛੁਪਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਦੇਖੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਸੇ ਨਾ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵਿਚਾਰੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖਣ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਬਣਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਕੰਮ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਜਾਂ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਗਏ।
सानू उन्होंने रास्ते से चलना चाहिए, साड़ी हैसियत औकात है नहीं चलन की, लेकिन फिर भी कोशिश करनी चाहिए है। तो बहुत सारे ये बच्चे स्टूडेंट ने जोड़े बेचारे पढ़ नहीं पाते पैसे की कमी की वजह ना, तो मैं चाहता कि मैंने या तो कोई यह कोई जॉब ऑफर करे या तो मैं अपना यह कोई बिजनेस सैटअप करा जिद मैं समाज का पिछड़ा है या कमजोर या गरीब वर्ग है वो हैल्प करने का मौका मिले। ये मैं थोड़ा तीसरा कारण दस जा रहा कि मैं आह काम क्यों किया। चलो बाबे जी मेरे नाल पढ़ लिया, MBA कर ली, अंग्रेजी अंग्रेजी मैं हिंदी मीडियम पढ़िया, वैसे वधिया सीख के अंग्रेजी बोलने लग गया। तो एक अंग्रेजी बोलना कोई वड्डी गल नहीं, ये जस्ट नॉर्मल लैंग्वेज एक भाषा वा, लेकिन मैं अपने आप माण है कि मैं ये भाषा सीखने तो बाद चो काफ़ी लोगों की देश के विदेश में मदद कर सकिया, उन्होंने रब उच्चे बोलना बुलावे। लेकिन मेरी इस अंग्रेजी भाषा की वजह नाल, मेहनत की वजह नाल कई लोगों की रोजी रोटी चलती है। मैं दसदा किवें, जो मैं दुबई में सीगा उतों एक मैं नाम भी दस दिना, पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर तो अपने सके हबीब उल आरिफ अपने भाईजान, उन्होंने जॉब लई EPT टेस्ट लेंदे आ, EPT मतलब इंग्लिश प्रोफिशंसी टेस्ट, वो चार तीन चार बार फेल होए, उन्होंने कहते थोड़े पैसे लाए सारे बेकार ने, तुम अपना पासपोर्ट चको तो वापस पाकिस्तान चले जाओ। मैंने बहुत बुरा लग्या, तो मैं क्या मैंने मैं मेहनत की इंग्लिश आँदी है, मैं ये भी हेल्प करता ताकि पैसे बच जाने, रोज़गार मिल जाए, यदा परिवार वधिया चल पे। मैं फिर की किया, मैं तो होर मुंडा मिल के से उन्होंने क्लासा उत्तर उन्होंने रूम से जाकर अद्धी रात उन्होंने पढ़ाते होंगे सी कि भाई साहब थोड़ा कल इंग्लिश का टैसट आ, तुम आह याद करो इदा तरीके पढ़ो, असं उन्होंने पढ़ा पढ़ा के हफ्ता पूरा उन्होंने टैसट क्लीयर कराया, तो वो बदौलत अच्छे जॉब कर रहे हैं। घट्टो घट्ट 3000 दराम सैली जी इंडिया 60,000 रुपये बनती है वो लै रहे हैं, तो उन्होंने इस वे ड्यूटी जी लगी पोस्टिंग एक्सपोर्ट 2020 से जॉब कर रहे हैं एज ए सिक्योरिटी गार्ड। तो काफ़ी अपने पंजाबी भरा उत्थे रूम चेंज करना चाहते हैं, उन्होंने लड़ाई हो गई किसी नाल, पुलिस तो हेल्प लेना चाहते हैं, उत्तर पुलिस अरबी भाषा बोलती या अंग्रेजी बोलती है, तो उन्होंने बेचारा नहीं इंग्लिश आती नहीं पढ़े लिखे बेचारे, तो मैं वो कई बार नाल लैके जाते कि वीरे तुम साढ़े नाल आओ तो असी रूम चेंज करना अद्धा घंटा बेचारा, क्योंकि उत्थे जिहड़े बंदे ने ना हाई पोस्टां ते वह या तो साउथ इंडियन ने इंग्लिश बोलते या अरबी लोग ने ते या फिर वो गोरे ने या काले ने या होर कम्यूनिटी ने जिहड़े इंग्लिश ही बोलते हैं। जब मैंने अंग्रेजी आँदी सी मैं मेहनत की फायदा तां वा थोड़ा अंग्रेजी आने का जो तुम किसी की हेल्प कर सको, नहीं तो अगर फुकरी मारनी तो मैं भी इतने 4 घंटे बैठ के अंग्रेजी बोल सकता फुकरी मार सकता, मेरा वो एम नहीं है। तो मैं किसी को उत्थे वार्निंग लैटर मिल गया, उत्थे अपॉलजी लैटर माफ़ीनामा लिखा वा ताकि वो जॉब बच जाए, मैं वो लिख दिता हूँ मेरे को आते मुंडे, मेरे को होर भी मेरे कई दोस्त इंग्लिश सीखना आते हैं ताकि वो कैनेडा के लिए अगे आइलेट्स करके अप्लाई कर सकन। तो मैं इंग्लिश इस करके नहीं बोलता दिखावे, मैं इस करके बोलना कि मैं सीख ली बाबे की मेहर आ, मैं मेहनत की सीख ली, कईयों को टाइम नहीं हों, कई टीचर नहीं मिलता, कईयों को पैसे नहीं होंगे, तो मैं उन्हों की हेल्प कर सकता, ठीक है जी। तो एक समाज सेवक बनने की बड़ी इच्छा सी मेरी, मैं जो जॉब करता हूँ सी तो मैं 12-12 घंटे शिफ्ट लाई पैदा सी, ट्रैवलिंग करके टोटल 15 घंटे मिल जाते बन जाते थे, मेरे को इन्ना टाइम नहीं मिलता कि मैं जी मेरे दिल के तांग सी किसी की हेल्प कर दी, मरण तो पहले देखो मर सामने जाना वा। दूसरी गल मैं सुशील कुमार जी के बारे तो हूँ यह दसना चाहूँगी कि पंजाबी भाषा तो बोल ही लेंदे ने, नाल ही नाल इंग्लिश लैंग्वेज भी बहुत ही बाखूबी बोल लेंदे ने, इन्हां ने इत्थे एक पोस्टर भी लगाया होया कि तुसी 100 दिनां दे विच जिहड़ी ओह अंग्रेजी सीख सकदे हो, जिस तरह कि तुसी वेख्या होएगा कि वड्डे वड्डे इंस्टीट्यूट्स दे विच IELTS PTE दीआं क्लासिस जिहड़े ने बच्चे लेंदे ने, तां इत्थे भी कुछ नौजवान इन्हां दे कोलों जिहड़ियां इंग्लिश दीआं क्लासिस लैण आउंदे ने, इस दा की रीज़न है? तुसी इह भी साइड बाय साइड अपना बिजनेस ग्रो कर रहे हो या फिर जिवें तुसी कहिंदे हो कि तुहानूं समाज जो समाज सेवा दी तांग है तुहानूं हुंदा कि मैं ओह करां, ये किस तरह मतलब तुसी पैसे लेंदे हो बच्चों नूं इंग्लिश सिखाउण दे या किवें? इहदे विच दो तीन रीजन है या गल्लां कह लो। पहली गल ये कि इंग्लिश कोई बहुत वड्डी गल नहीं, तो मर्द तो बाद इंसान दो ही गल्लां दे द्वारा दूजिया के दिलों के राज कर सकता या जिंदा रह सकता, वो होंदे उहदे या अच्छे कर्म या बुरे कर्म। तो मैं कहना कुछ अच्छे कर्म करके मरा, मैनू अच्छिया गल्लां दी वजह नाल याद किया जाए ना कि बुरे गल्लां दी वजह नाल। मैं किसी नूं बुरा नहीं कहिंदा, लेकिन अपने जिहड़े अजकल आलस सेंटर बने हुए ने वो सिर्फ कमाई ते जोर दे रहे ने, पढ़ाई ते नहीं दे रहे। मेरा जोर हुंदा पढ़ाई दे उत्ते, मैं अंग्रेजी सीखी उस चीज़ सीखे का फायदा की अगर तुसीं किसी हेल्प नहीं कर पाए। जी हाँ, जिवें कि तुहानूं मैं दस्सिया इत्थे आ स्टूडेंट 3-4 खड़े ने, कई घर आ जाते हैं बट कई इंतजार नहीं कर सकते कि भाजी मैं रात को नहीं आ सकता, मैं काम से भी जाना या मैंने कोई होर इशू है करते आने देंगे, वो बेचारे इतने आ जाते हैं। मैं चाहूँगी तुसी किसी बच्चे नाल साडी मुलाकात करवाओ। जी जी, मेरे को स्टूडेंट आ बेचारा देखो साइकिल पर आया 3 किलोमीटर तो धुप्पे चल के, ठीक है जी। ये गरीब परिवार का लड़का, तो इन्हें कहा जी मेरे को पैसे की थोड़ी प्रॉब्लम है,
तो बट मैं पढ़ने की बहुत मेरी इच्छा तमन्ना वा, तो बाकी इन्हें मैं हम पढ़न लाता वा, बाबे जी मेहर आ, पैसे की कोई कमी नहीं हैगी, जे थोड़े स्किल्स है उन्होंने वंडो, ठीक है जी। तो मैं कहना कि अगर मैं कला एक बंदे का फ्री दे विच पढ़ा के भविष्य संवार सकदा, तो साढ़े लखा यह जे बंदे ने जिन्हें कोल बहुत तरह के स्किल्स ने, इंग्लिश का कोई इंग्लिश का माहिर, कोई मैथ का माहिर, कोई कंप्यूटर का, तो उन्होंने भी मेरे वांगू बच्चों घट पैसों में या फ्री पढ़ाना चाहिए, ता जो साडे जिहड़े समाज का गरीब लैवल या गरीब लोग ने, गरीब वर्ग उपर उठ सके। एक होर सवाल सीगा तुहाडे कोलों, इत्थे तुसीं किसानी झंडा लाया होया है, कस्टमर भी नाल दी नाल ही आ रहे ने, किदां लगदा तुहानूं इत्थे इहनां दा काम? बहुत वधिया जी, बहुत वधिया, सोच भी वधिया वा, बाकी इह आम नहीं ना कोई वैसे ही धक्का स्टार्ट जिहनूं ला लो भी उह चीज़ नहीं हैगी, पढ़े लिखे आ आपदा बिजनेस करके कामयाब होना चाहुंदे आ, बिल्कुल हरेक नूं इदां करना चाहीदा। हाँ ओके थैंक यू। सो असीं देखिया कि पहले तो तुहाडे प्रोडक्ट की क्वालिटी की गल कर लेंदे आ, बहुत सारे लोग उरे मिल्क बदम बेचते हैं, तो तुहाडे प्रोडक्ट के विच अजिहा की खास है कि लोग इत्थे ज़्यादा आउंदे ने? देखो मिल्क प्रोडक्ट की अगर तुसीं इफ यू टॉक अबाउट मिल्क प्रोडक्ट, तो यू गो टू गूगल और गो टू इंटरनेट, है ना, गूगल करोगे तुहानू हज़ारा तरीके मिलणगे मिल्क बदम बनाने, तो पैसे भी बनाने दे। मेरा मकसद पैसा बनाना नहीं, मेरा मकसद आ कस्टमर बनाना। अगर तुसीं प्योर चीज़ रखी है ना, थोड़ा प्रोडक्ट अच्छा वा, तुसीं जंगल च भी बह जाओगे उत्थे भी कस्टमर थोड़े कोल आणगे, ठीक है जी। जिहड़े जिंदगी दे विच या कहिंदे दुनिया दे विच दो तरह के कस्टमर होंदे आ, पहले वो जिहड़े के क्वालिटी देखदे आ, प्राइसिंग देखदे, उन्हां नूं चीज़ आ मेरे वर्गी चाहीदी आ, तो 10 किलोमीटर चल के भी आउंदा। इत्थे पिंड हैगा अपने चौंकी मान, मुंडे लगातार 3 दिन मेरे कोल आंदे रहे मिल्क बदम पीन, गड्डी ते आउंदे स्पैशल, ठीक है जी, फिर बोतलां वापस करन आउंदे ने, लै के जांदे ने। तो दूसरे तरह के 50% कस्टमर वो होंगे ने जो टेस्टिंग लाइक करते, वह पैसा देखते हैं, तो इस करके आप दोनों चीज़ें रखी हुई ने, टेस्ट भी रखा हुआ, 40 वाली बोतल भी रखी हुई है, जोड़े बेचारे घट पैसा खर्चना चाहते 30 भी रखी हुई है, ठीक है। आप जो तुम थोनू उस तो वही हैगी इज्जत, एक बेचारा मजदूर जाता इतने, मैं तुम दिल की गल दसदा, एक मजदूर आता मेरे को, भाजी पैसे है नहीं पीना वा, तो पी लो कोई दिक्कत नहीं हैगी, 10 रुपये है कोई नहीं कल दे दी यार, लेकिन मैं जाते हुए उन्होंने सत श्री अकाल या धन्यवाद जरूर करदा, वो इंसान आ सारा दिन मेहनत करके इतने आँदा मेरे को पीने वास्ते, वजह मेरी रोजी रोटी चलती है, तो मैं इन्नी शर्म होनी चाहिए है कि मैं हाथ जोड़ के वह शुक्रिया करा, घट्टो घट मैं पैसे नहीं दे सकता, उन्होंने लाइफ बैटर नहीं कर सकता, एटलीस्ट वह शुक्रिया कर सकता, उन्होंने ये जिता सकता कि तू एक लेबर नहीं है, तो असी तेरे धन्यवादी हाँ। इनफैक्ट मैं तो यह भी चाहना कि जो अपने ऑनरेबल जिन्हें भी मिनिस्टर्स ने, ठीक है, वह सवेरे उठ के सब तो पहला एक मिनट का वीडियो शूट कर, हाथ जोड़ के जिन्हें भी हिंदुस्तानी ने उन्होंने वोटा पा के जिताया, उन्हें तो शुक्रिया कर कि भी थोड़ी वजह अब मैं सवेरे उठ के अपने आप प्रधानमंत्री कहलाना वा, मंत्री कहलाना वा, ठीक है जी, प्राइम मिनिस्टर, मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर, मैं तो ये थोड़ा धन्यवाद ये वोटा पाने के लिए, ताकि अपन पता लगे बाकी सही बंद आप चुने वा। इतने अपनी इतने जिसे मिल्क बदम बेचते हो, तुम इतने किसानी झंडा भी लगाया हुआ है जी, एक्चुअली सॉरी गलती गलती घाटा पै गया सी ना, तो हाँ जी एक्चुअली ये उन्होंने लिए जो शहर च रेंगे ने, पिंड वाले तो जानते ही है कि किसानी अजक देश की हो रहा, बट जो शहरी लोग ने उन्होंने बेचारे ना मैनिपुलेटिव वीडियोज़ दिखा के या मैनिपुलेट करके उन्होंने माइंड वॉश किया जा रहा। मैं पढ़ा लिखा बंदा, मैं पता बिकॉज समबड़ी इज़ डूइंग इनजस्टिस टू द फार्मरस राइट एंड विलेजर्स, हम मैं विलेजर्स की गल करा, उन्होंने कहें कि आतंकवादी ने या टैरिस्ट ने, मैंने ये दसो उत्थे हज़ारा किसान बैठे ने बेचारे, जे वो आतंकवादी टैरिस्ट होंगे ना तो मिनट दो लगने से सरकार नू बदलने, ठीक है जी, वो काम नहीं कर रहे, और हाथ जोड़ के बैठे ने। उस तो वड्डी गल के वो बेचारे गर्मी सह रहे ने, ठंड सह रहे ने, उस तो वड्डी है कि वो बेचारे अपने परिवार छड़ के उत्थे बैठे ने, तुसी दो दिन अपने बच्चे तो दूर रह के देख लो, अखां चों अथरू आ जांदे ने, ठीक है जी। उस तो वड्डी गल उत्थे बेचारियां दी मौतां हो रही ने, ठीक है जी, वो मौत नहीं गिणी जाएगी, मैं कहना वो शहादत है उन्होंने, कुरबानी है जोड़े उन्होंने अपना अपना देश का अपने बच्चों का फ्यूचर बचाने के लिए की। तो मैं ये चाहना सब तो पहले देश काम यह होना चाहिए, कल सवेरे उठते ही जिदे हाथ भी पावर हैगी उस बिल में बदलन की, या कोई भी ऑनरेबल मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर है, सवेरे उठ के सब तो पहला तो एक लिस्ट बनावे जोड़े बंद उ शहादत हुई है, मौत हुई है, उन्होंने परिवारों को कुछ अमाउंट दी जानी चाहिए आ, ताकि उन्होंने परिवार अगर सर्वाइव कर सके। दूसरी गल जिमें असी शाम को जाने यार 7 बज के नेरा हो गया, काम तो चलीए वापस, मेरा बच्चा उड़ीकता, मेरी घरवाली उड़ीकती, फैमिली माँ बाप ने उड़ीकते हैं, उन्होंने भी बेचारे घर के उड़ीकते हैं साल तो डेढ़ साल तो जिनी देर तो बैठे ने, ठीक है जी। तो
हाथ जोड़ के मेरी रिक्वेस्ट है जेडे अपने वे पोलिटिकल्स पार्टीज़ ने या पोलिटिशनस ने कि उन्होंने भी हूँ भी अपने ही बंदे ने शायद सानू ये भुल गए कि असं सवेरे उठ के रोटी खाने ब्रैड खाने बर्गर पिज्ज़ा वट एवर इट इज़ वो उन उ उगाते हैं वो ना उगाएंगे साडा कम नहीं चल सकता असी की खावे असी की एक किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर कह देंगे भाई आटा लेके आ असी खाना वा असी किसी टीचर नूं कह सकते हैं नहीं कह सकते असी किसानों नूं कह सकते हैं भाई साहब जी फसल वधिया उगाओ थोड़ी वजह साडी रोजी रोटी चलती है ठीक है जी कहिंदे ना जिसका काम उसी को साजे ठीक है जी तो मैं एक गुजारिश करदा कि उन्होंने जल्दी तो जल्दी उन्होंने डिमांडा जो भी है या रिक्वेस्ट है जो भी कर रहे हैं किसान अपने गए हुए हैं पंजाब के या होर स्टेट्स तो उन्होंने डिमांड पूरी की जाए या उन्होंने रिक्वेस्ट मनी जाए तो जो भी बेचारे खुशी खुशी अपने परिवार के नाल जाके रह सकन साढ़े वांगू तो बहुत चंगा लग्या तुहाडे नाल गलबात करके जी एक लास्ट पॉइंट कहना चाहना कि कहिंदे ना कि पेंडू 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 ये कहण जी औखवड़े लगदा पेंडू बट जो तुसी पिंड वाले मिलते हो उन्होंने को जाने तो पता लगता कि पेंडू बेचारे किन्ने चंगे होंगे ने मैं नहीं कह रहा शहरी माड़े होंगे मैं कह रहा कि पेंडू भी चंगे होंगे ने हमें पिंड वाली घाट सामने मैं मैंने उत्थे पूरी सपोर्ट मिलती है मैं तो किसी को जानता भी नहीं गा आ भाई हुणी हैगे ने पिंड वाली देखो थोड़ा कैमरा देखे इतने आगे इकट्ठे हो गए ए इनफैक्ट मैंने फोन कर दिया तैन बर्फ की लड़ हो पैसे की लड़ हो किसी चीज़ की सपोर्ट की लड़ है सानू उदों ही मैं चाहता इन्हों का एक तुम माड़ी जी फोटो इन्हें दिखा दो जो जड़े पेंडू है लोगों को पता लगे कि पेंडू सपोर्ट किमें करते हैं खुद मेरे को आकर रुकते हैं कि चाह पीनी लैके आइए बर्फ चाहिए या पैसे चाहिए या कोई सपोर्ट चाहिए या असी इसी तेरे नाल पूरे तो पूरा पिंड खड़ा अलीगढ़ पिंड हाथ जोड़ के मैं इन्हों का अलीगढ़ पिंड वाले का बहुत बहुत शुक्रगुजार हाँ तो मैंने हूँ तो लगे कि पेंडू वाकई पेंडू नहीं होंगे सच्चे दिलदार होंगे ने ठीक है जी तो दिलदार बंदा आतंकवादी किमें हो सकता मेरा जो मैसेज है नॉट ओनली टू यूथ बट टू ऑल ऑफ अस कि लाइफ से सानू कदे हार नहीं मननी चाहिए ठीक है सक्सैस की पौड़ी जी होंगी पौड़ी तो डिफरेंट स्टैप्स होंगे ने सू सारे चढ़ने पैदे तो अपन मंजिल मिलती है वो थोड़ी सेहत भी आ जाती है तो जोड़े बंदे नशा करते हैं या उन्होंने जबरदस्ती करवाया जाता उन्होंने मैनिपुलेट करके उन्होंने मेरा मैसेज आ कि थोड़े सामने मैं बैठा मिल्क बदाम बेचदा बेचू मैं इतने लुकया हुआ मैं दारू बेच सकता पैसे कमा सकता स बट मैं किसी की सेहत नहीं खराब करना चाहता तो अपनी सब की सोच यह होनी चाहिए है कि आप नशियां छड़िए त्यागीए तो जो भी अप्स एंड डाउनस हो रहे हैं उन्होंने गो थ्रू होंगे उन्होंने लंघते हुए अपनी मंजिल तय करिए जिमें कि थोड़ी इंग्लिश आ गई थोड़ी पढ़ाई आ गई थोड़ा काम करने का जनून आ गया तो अपनी फैमिली या अपने पिंड वाले या शहर वाले की सपोर्ट आ गई ठीक है अपनी एजुकेशन आ गई तो कदे भी हार ना मनो कि मैं पढ़ा नहीं लिखा मैं काम नहीं कर सकता थोड़े सामने मैं पढ़ लिख के पैसे कमा रहा ठीक है जी तुम अपना बिजनेस सैटअप कर सकते हो अपने पैरों से स्टैंड हो सकते हो क्योंकि इतने थोड़े वधन वाली थोड़े ग्रोथ वाली देश ग्रो करूँगा तो तुम अपनी सोच में पॉजिटिविटी लैके आओ जे हम मैं धुप्पे खड़ा मैं कह यार गर्मी बड़ी मैं नहीं बह सकता रब ने वह कम आ सूरज का उन्हें धुप्प बरसानी आ वो अपना काम कर रहा धुप्प बरसा रहा मैं अपना पसीने से बैठे काम कर रहा वो नहीं हटता पाया मैं क्यों हटा तो मीह पै रहा तो अपने जोड़े है देवी देवता मीह बरसा रहे हैं वो अपना काम कर रहे नहीं हट रहे तो मैं भी मीह इतने बैठ के बेचागा मैं क्यों हटा तो अपने अंदर जज्बा लैके आओ कि मैं अदों तक हार नहीं मनी मेरा आखिरी साह चलता चाहे कोई नशे हो किसानी होवे एजुकेशन होवे या कल्ली लेडी होवे उन्हें कोई सपोर्ट ना होवे या कोई हैंडीकैप बंदा वा किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ तो अगर मेरी किसी लोड़ आ जिनी कि मेरी हैसियत औकात आ मैं थोड़े नाल टच में हाँ तुम मेरा फोन नंबर नोट कर सकते हो 7589333545 मैंने कॉन्टैक्ट करो जिनी मेरी हैसियत औकात आ मैं जरूर हैल्प करने की कोशिश कराँगा तो उन्होंने NRI वीर भी रिक्वेस्ट है कि तुम उत्थे आके बहुत मेहनत करते हो तो तुम साढ़े तो ज़्यादा पैसे कमाने बहुत अच्छी गल है रब होर दे तो तुम भी इदा इतने आके कई उपराले करने की कोशिश करो मेरा मैसेज ये है साढ़े यूथ में कि सानू नशियां त्याग के उन्होंने चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए जड़ियाँ सानू अगे वधण विच अगे प्रोग्रेस करने विच हेल्प कर दियां ने ठीक है देयर आर सो मैनी थिंग्स